दोस्तों, इस लड़के के आगे अचानक एक बॉक्स आकर गिरता है। तो जैसे ही ये लड़का उठाता है तो इस पर लिखा होता है कि गायब करने वाला शूट। तभी लड़का शूट को देखने के लिए खुश हो जाता है और जल्दी जल्दी शूट को पहन लेता है। शूट को पहनकर ये लड़का शूट को गायब करने की बोल देता है और यहाँ से गायब हो जाता है। गायब हुआ हूँ या नहीं, ये ट्राई करने के लिए ये लड़का इसे पीटना शुरू कर देता है और पीट कर फिर वापस यहाँ से गायब हो जाता है और यहाँ इन दोनों के पीछे आ जाता है। वह बेचारे इन दोनों के सारे पकौड़े खा जाता है और पकौड़े खाकर इन्हें आपस में लड़ा भी देता है, क्योंकि ये दोनों आपस में सोचते कि पकौड़े इसने खाए हैं और फिर यहाँ से गायब होकर अपनी गर्लफ्रेंड के पास आ जाता है और इसे दूसरे से बात करता देख सब कुछ सिखाने की सोचता है और इसका वीडियो बनाकर घर वालों को भेज देता है। तभी आगे इसके साथ जो हुआ वो देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले हे भगवान, जो भी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिखे उन्हें अयोध्या नगरी बुला लेना। तो आगे इसकी भी पिटाई हो जाती है।